बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिया में इस वक्त जो है हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी है। गरज चमक के साथ साथ जो है ना बारिश हो रही है, जिससे मौसम जो है वो खासा खुशगवार हो चुका है। इससे रोज़ेदार जो हैं उनको काफ़ी उनके लिए ये मौसम बहुत अच्छा है, क्योंकि बारिश के बाद जो है मौसम में तब्दीली होगी और काफ़ी फ़ायदा होगा। ये देख सकते हैं आप, हल्की हल्की बारिश हो रही है और महकमा मौसमियात के मुताबिक जो है आइंदा 24 घंटों में वक्फे वक्फे से यूं ही तेज़ बारिश का सिलसिला भी जारी रह सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिया में इस वक्त जो है हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी है। गरज चमक के साथ साथ जो है ना बारिश हो रही है, जिससे मौसम जो है वो खासा खुशगवार हो चुका है। इससे रोज़ेदार जो हैं उनको काफ़ी उनके लिए ये मौसम बहुत अच्छा है, क्योंकि बारिश के बाद जो है मौसम में तब्दीली होगी और काफ़ी फ़ायदा होगा। ये देख सकते हैं आप, हल्की हल्की बारिश हो रही है और महकमा मौसमियात के मुताबिक जो है आइंदा 24 घंटों में वक्फे वक्फे से यूं ही तेज़ बारिश का सिलसिला भी जारी रह सकता है।